मेरी सांसों को मुझसे दूर तेरे पास मुझे हुआ ऐसा। हाँ, मन कर रहा होगा ऋषिकेश जाने का, राफ्टिंग करने का, पैसे उड़ाने का। आओ पहले पैसे कमाने सिखाता हूँ। अगर इस प्रोडक्ट को आप मेरे से होलसेल में लेते हो तो मैं दूंगा सिर्फ 250 रुपये का, और ज्यादा क्वांटिटी होगी तो और कम दे दूंगा। और ये वाला प्रोडक्ट बिक रहा है 750 रुपये का, 500 रुपये का, आराम से 400 रुपये मिनिमम होगा। वैसे तो 500 रुपये से कम नीचे कहीं मिलेगा नहीं, हर जगह ऊपर ही मिलेगा। 4 कलर इसमें अवेलेबल हैं। और ऋषिकेश मनाली जहाँ मन करे वहाँ जाओ, लेकिन अपने पैसे कमाओ, अपने पैसे उड़ाओ। अगर ऐसी वीडियोस और भी चाहिए तो भैया मुझे फॉलो कर लेना, लाइक कर लेना और शेयर भी कर देना अपने दोस्तों के साथ। अगर और भी कुछ नए प्रोडक्ट्स चाहिए तो कमेंट कर देना, उस पर वीडियो बना दूंगा।